हेलो जी, सत श्री अकाल जी। माँ की रसोई में आपका स्वागत है। तो आज मैं जो बनाने जा रही हूँ बेसन और खसखस की पंजीरी। इसको पंजीरी मत समझिएगा, ये बहुत ही अच्छी होम रेमेडी है जो मेरे घर में आजमाई हुई है। ये पुराने से पुराना नज़ला हो, खांसी हो पुराने से पुरानी, ये इससे ठीक होती है। मेरे घर में खुद इसको आजमाया गया है। तो चलो शुरू करते हैं। तो यहाँ पर मैंने मोटा बेसन लिया है, ये 1 किलो बेसन है और मोटा ही लेना है, भूनने वाला बेसन कह के। और यहाँ पर मैंने खसखस ली है 200 ग्राम, ये बहुत ज़रूरी है। तो ये खसखस ऐसी थी तो मैंने इसको धो के और बारीक कपड़े में डाल के धो लिया था और थोड़ा सुखा लिया था इसको मैंने। ये मैंने थोड़े से काजू बादाम लिए हैं, थोड़े से मैंने यहाँ पर मगज लिए हैं, खरबूजे के बीज, और ये गोंद ली है मैंने। देसी घी में बनाएंगे और थोड़ी सी हम इसमें घर की हल्दी डालेंगे। तो शुरू करते हैं। यहाँ मैंने चूल्हे पर कढ़ाई रख दी है, घी डाल दिया 1 कड़छी मैंने। अब घी हमारा गर्म हो जाएगा तो हम ये सबसे पहले गोंद को भूनेंगे। तो यहाँ पर घी गर्म हो गया है, मैं ये डाल देती हूँ, पहले हम इसको भूनेंगे। थोड़ा सा घी डाल के इसको भूनना है, पहले अच्छे से भूनना है कि इसके अंदर गांठ सी ना रह जाए। ये भून चुके हैं, मैं इसको निकाल लेती हूँ। गैस को स्लो कर देते हैं, इसको निकाल लेते हैं। ये देखिए मैंने सारा निकाल लिया है। इसको ठंडा होने देते हैं, फिर इसको पीसेंगे। थोड़ा सा घी और डालेंगे इसमें। अब हम ये खसखस पीस लेंगे, इसमें भून लेंगे पहले फिर पीसेंगे। फ्रेंड्स, आप यकीन मानिए, इसको एक बार बना के देखना, बहुत ही मज़ेदार चीज़ है ये। और आप जुकाम की दवाई लेना तो भूल ही जाएंगे। दिमाग के लिए बहुत अच्छी है ये। इसको अच्छे से भूनेंगे, थोड़ा हल्का सा ब्राउन करेंगे, ज़्यादा नहीं करेंगे। खसखस में हल्की सी चटर पटर की आवाज़ आ रही है। थोड़ी देर हमने और भूनना है इसको। भून चुकी है लगभग, इसमें बस इतना भूनना है कि इसमें जो कच्चेपन की स्मेल सी आती है ना, वो चली जाए। ये भुन के इसको मैं निकाल लेती हूँ। तो मैंने खसखस को भी सारा निकाल लिया है, बादाम भी रोस्ट करेंगे। तो यहाँ पर मैंने काजू बादाम को भी रोस्ट कर लिया है, इसको भी निकाल लेते हैं। और गैस को मैंने बंद कर दिया है। थोड़ा सा हम खरबूजे के बीज भी इसमें डाल के गर्म कर लेते हैं। इसी गर्म कढ़ाई में ये हो जाएंगे। तो ये देखिए गर्म कढ़ाई में ही रोस्ट हो गया। इसको मैंने गैस बंद कर दिया था, इसको भी निकाल लेते हैं। तो यहाँ मैंने सबको पीस लिया है, मगज को छोड़ के बाकी हमने सब चीज़ों को पीसना है। ये खसखस सबसे पहले हम ये गोंद को पीसते हैं, तो इसमें डाल के मैं पीस लेती हूँ मिक्सी से।
तो मैं इसको गोंद को आधा आधा करके पीसना है, और पीसना ऐसे है कि थोड़ा सा चलाना है फिर रोकना है, हल्का दरदरा रखना है, बस ज़्यादा नहीं पीसना। ये देखिए मैंने पीस लिया, कुछ इस तरीके से इसको रखना है दरदरा सा। तो मैं ऐसे ही सारा पीस लेती हूँ। फिर ऐसे ही हम बादाम भी दरदरे पीस लेने हैं और खसखस भी पीसनी है, तो पीस लेती हूँ। तो यहाँ देखिए मैंने गोंद को और ये काजू बादाम को दरदरा पीस लिया है। अब हम खसखस पीसेंगे। तो खसखस हम थोड़ी बारीक करके पीसनी है, जितनी हो सके हमसे। जितनी बारीक पीसी इसका असर उतना ही बढ़िया होगा। थोड़ी थोड़ी करके हम पीस लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने खसखस को भी पीस लिया। तब हम बेसन को भूनने की तैयारी करते हैं। तो यहाँ मैंने चूल्हे पर कढ़ाई चढ़ा दी है। इसे मैंने 500 ग्राम घी डाल दिया है। सबसे पहले हम इसमें हल्दी डालेंगे। हल्का सा हो जाए रोस्ट तो फिर हम इसमें बेसन भी डाल देंगे, साथ साथ भूनेंगे। हल्दी ने हल्का हल्का कलर चेंज कर दिया है। ये हल्दी घर की पिसी हुई है। घर की पिसी हल्दी हो तो ज़्यादा इसमें अच्छी रहती है। अब मैं इसमें बेसन डालती हूँ। हमने 100 ग्राम घी में पहले वो ड्राई फ्रूट वगैरह रोस्ट करे थे। 500 ग्राम घी मैंने और डाला है। और जितना आपको ड्राई खाना है या थोड़ा सा घी में अच्छी तरीके से लेना है, जैसे भी आपने खाना है वैसे करना है। जमाना होगा थोड़ा घी ज़्यादा डलेगा, अगर पंजीरी टाइप रखना है तो थोड़ा घी कम लगेगा। क्योंकि हमने इसमें कोई पानी वानी यूज नहीं करना। आप चाहे तेल में भी बना सकते हैं। तो जो ज़्यादा घी नहीं खा पाते हैं या पसंद नहीं है घी, वो सरसों के तेल में भी, घर का तेल हो तो बना सकते हैं उसमें भी। तो मैंने सारा बेसन इसमें डाल दिया है। अब हम इसको मीडियम आंच पे भूनेंगे। तो यहाँ पर मैं 1 कटोरी आटा भी डाल रही हूँ। अब लगातार हमने इसको चला चला के भूना कि साथ नीचे लगे ना तलवे पे इसके। अच्छी तरीके से इसको कलर इसका ब्राउन कर लेना है। तो यहाँ पर इसकी गुठलियाँ दबाते हुए इसको लगातार भूनना है। अगर आपने हल्दी नहीं डालनी तो नहीं डालें, कोई बात नहीं, लेकिन खसखस ज़रूर डालें इसमें। लेकिन मेरे घर की पिसी हुई थी तो मैंने डाल ली। और मैं हमेशा ही डालती हूँ। हर साल कितनी बार हमारे यहाँ बन जाती है ये, और बहुत ही अच्छी चीज़ है। कितने लोग मुझसे बनवा के भी ले जाते हैं। दिमाग के लिए, नज़ले के लिए बहुत ही कारागार चीज़ है। तो यहाँ पर 15 से 20 मिनट हो गए भूनते हुए। अभी इसको 15-20 मिनट और भूनेंगे। इसका कच्चापन बिल्कुल हटाएंगे। बस लो मीडियम में ही भूनना है, तेज़ बिल्कुल नहीं करनी है आँच को। ये तो जल जाएगा और स्वाद इसका मारा जाएगा। जैसे जैसे हम भूनते जाएंगे वैसे वैसे ये थोड़ा गीला गीला होता जाएगा। थोड़ा थोड़ा घी, अगर हमें ज़रूरत पड़ेगी तो हम और थोड़ा घी डाल लेंगे। जिसको कम पसंद है वो उतना ही रहने दें, लेकिन मुझे थोड़ा घी ज़्यादा पसंद है तो मैं 1 कड़छी घी इसमें और डालूँगी। अभी 600 ग्राम घी हमारा सारा टोटली मिला के इसमें चला गया है। भुनने के बाद 1 कड़छी घी और मैं डालूँगी इसमें। तो यहाँ पर भूनते भूनते मुझे आधा घंटा हो गया है। काफ़ी अच्छा सा कलर आ गया है। कड़छी इसमें घी और डालती हूँ। वैसे ये सही है, लेकिन थोड़ा सा इस टाइम ठंड का टाइम है तो घी थोड़ा सा चलेगा इसमें। मैं कड़छी घी और डाल देती हूँ इसमें।
इसको हम 5-10 मिनट और भून लेते हैं। क्योंकि बेसन खुशक होता है ना, तो ये ज़्यादा लेता है। वैसे एक बार ट्राई ज़रूर करना, ये यकीन मानना मेरा कि बहुत ही अच्छी चीज़ है ये। 2 महीने ये सर्दियों के दिसंबर जनवरी लास्ट तक खाई जाते हैं। और जिनको बीपी की शिकायत हो, दूध के साथ थोड़ा सा रात को ले लें, 2-4 चम्मच चाय के साथ ना लें। बहुत ही बढ़िया चीज़ है, खाने में भी टेस्टी है और दिमाग के लिए, जुकाम के लिए, खांसी के लिए बहुत ही अच्छी है। उसको भूनने में आपने देखना है कि जो नए हैं, जो पहली बार कुकिंग कर रहे हैं, तो आप बाहर जब इसको जब भुनता है ना आटा घी में डाल के, तो गली मोहल्ले में भी खुशबू आ जाती है इसकी जब ये भुन जाता है। तो आप किसी को भी भेज के देख सकते हैं कि हाँ खुशबू आ रही है नहीं आ रही, तो ये पता लग जाएगा आपको कि भुन गया। जब ये भुन जाता है तो खुशबू आने लगती है, बहुत ही प्यारी सी खुशबू आती है। तो आप ऐसा भी कर सकते हैं, जो बच्चे नए बनाना चाहते हैं उनके लिए ट्रिक बहुत अच्छी रहेगी। तो ये भुन चुका है, अब इसमें मैं सारा कुछ डाल देती हूँ। तो ये भुन चुका है। यहाँ 400 ग्राम मैंने चीनी ली थी, घर पे ही पीस लिया था मैंने इसको मिक्सी में। ये डाल देते हैं। आप गुड़ भी बारीक बारीक काट के डाल सकते हैं, या चीनी आपके स्वाद के अनुसार, जैसे भी गुड़ शक्कर जो भी डालना चाहते हैं आप डाल सकते हैं। तो हम गैस को कर देते हैं बंद। अच्छे से चीनी को मिला लेते हैं। तो यहाँ मैंने चीनी को मिला लिया, गैस को मैंने बंद कर दिया है। अब इसमें हम बादाम डाल देते हैं। ये जो हमने ड्राई फ्रूट पीस के रखा था ये डालते हैं। खसखस, गोंद, खरबूजे के बीज, आप जो भी ड्राई फ्रूट डालना चाहें डाल सकते हैं। किशमिश डाल दें, छुहारे डाल दें, जो भी डालना चाहें। लेकिन थोड़ा जो बीपी के मरीज़ हैं उनका थोड़ा ध्यान में रखें। तो फ्रेंड्स ये तैयार हो गई है, तो मैं इसको ठंडा होने देती हूँ, फिर आपसे मिलते हैं। तो ये देखिए एक होम रेमेडी ये तैयार हो गई है, जो खाने में लाजवाब बेहतरीन। थोड़ा सा हम इसमें ऊपर से ड्राई फ्रूट डाल देते हैं। आप इसको ज़रूर बनाना और मुझे कमेंट करके बताना कैसी बनी। तो अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, ताकि आपको ऐसी ही लाजवाब वीडियो देखने को मिले। धन्यवाद जी।